नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल शॉर्ट लर्निंग पॉइंट में। देखिए, इलाहाबाद हाई कोर्ट की कॉन्ट्रेक्चुअल बेस की जो वैकेंसी थी उसका एडमिट कार्ड टाइपिंग टेस्ट का आ गया है। अगर आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे तो देखेंगे कि इंस्ट्रक्शन में लिखा गया है साफ साफ। पॉइंट नंबर 9 पे जाइए और देखिए पॉइंट नंबर 9 पे मैं देख रहा हूँ। तो यहाँ पे लिखा है फॉर क्वालिफाइंग टाइपिंग टेस्ट स्पीड शुड बी 30 वर्ड पर मिनट फॉर इंग्लिश फ्रॉम 300 करेक्ट टाइप वर्ड इन 10 मिनट। मतलब कि 10 मिनट में आपको 300 वर्ड लिखना होगा इंग्लिश के क्वालिफाइंग करने के लिए। और अगर आप लोग इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो वैकेंसी आई थी उस समय आप लोग ने एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड किया होगा तो वहाँ देखे होंगे कि वो यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी के लिए 25 और 25 मार्क्स का टाइपिंग टेस्ट का ये हुआ था। तो 25 और 25 मार्क्स अगर मिलेंगे अगर आप लोग करते वहाँ पे टाइप पूरा अच्छी तरह से तो। लेकिन यहाँ पे अब क्वालिफाइंग नेचर का हो गया है, आपको करना ही करना पड़ेगा 300 करेक्ट वर्ड 10 मिनट में, और हिंदी में 250 करेक्ट वर्ड 10 मिनट में करना होगा। ये रहा तो ये इसकी बात। अगर आप लोग यहाँ पे देखें, नीचे जाएंगे और देखेंगे पॉइंट नंबर 16। पॉइंट नंबर 16 में टाइप देखिए लिखा हुआ है टाइपिंग टेस्ट विल बी कंडक्टेड इन रेमिंगटन कीबोर्ड लेआउट विद मंगल फ्रंट। यहाँ पे मंगल फ्रंट है, यहाँ पे देखिए मंगल फ्रंट में रेमिंगटन यहाँ पे मांगा है। और जो पिछली जो बार की वैकेंसी थी, पिछला जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था वहाँ पे इंस्क्रिप्ट लिखा हुआ था साफ साफ, वहाँ पे इंस्क्रिप्ट में हुआ था। और लेकिन यहाँ पे जो वैकेंसी है इस बार रेमिंगटन में हो रही है, रेमिंगटन में टाइपिंग हो रहा है। और ये देखिए इसका रेमिंगटन और मंगल तो बहुत ही मंगल फ्रंट बहुत ही टाइप में होता है, रेमिंगटन होता है, इंस्क्रिप्ट होता है। लेकिन पिछली बार जो टाइपिंग टेस्ट हुआ वो इंस्क्रिप्ट में हुआ था। तो यहाँ पे लोगों को बहुत ही, जो लोग बहुत दिनों से अपना टाइपिंग टेस्ट कर रहे थे, टाइपिंग वगैरह कर रहे थे इंस्टीट्यूट में जाकर या अपने खुद ही घर पे, उन्होंने तो उनके लिए तो थोड़ा दुखद बात है। इसमें कीबोर्ड लेआउट ही चेंज हो गया है। और दूसरा ये बात रहा। और अगर अगर आप देखिए आप लोग आप क्या कर सकते हैं, आप लोग ये कर सकते हैं कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो वेबसाइट है उसको ओपन कीजिए, वहाँ पे जाएंगे, वहाँ पे विजिट कीजिए और वहाँ पे देखिए कि उनका हेल्प डेस्क लिखा हुआ है। हेल्प डेस्क में ईमेल और फ़ोन नंबर दोनों लिखा हुआ है। ईमेल लिखा हुआ है, फ़ोन नंबर। अगर आप लोग फ़ोन करेंगे और उनको बताइए कि सर अब क्या होगा इस बार, तो ये यहाँ पे रेमिंगटन हुआ है, क्वालिफाइंग नेचर का भी कर दिए हैं, तो इसके बारे में आप लोग पूछिए। ओके, थैंक यू, धन्यवाद।